फ्रेंड्स हमारे पास ये इको आई है, तो इसके अंदर दिक्कत आ रही है। इसका हेड खोल रहे हैं, इसमें जो 1 नंबर सिलेंडर में फायर का कोड आ रहा है, तो उसका हेड खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो हर इंजन हमने उतार लिया है, इसकी वीडियो बना नहीं पाए, तो उसकी अब हेड की फिटिंग खोल रहे हैं और फिर देखते हैं इसके हेड में क्या दिक्कत है। तो आपको दिखाते हैं इसके हेड के अंदर कोई प्रॉब्लम जो भी है। तो उसके अंदर फायर का कोड आता है, 1 सिलेंडर में फायर, और कभी कभार मिसिंग गाड़ी सही भी जाती है, कभी मिसिंग भी आती है। तो देखते खोल के इसका हेड। तो मिस्त्री ने इसके क्या इसका ECM भी चेंज कर दिया मिस्त्री ने, दूसरे मिस्त्री ने, और इसके अंदर इसका स्पार्क कोयल भी डाल दी, सारी प्लग भी डाल दिए, चेन सेंसर डाल दिया, फिर भी गाड़ी में अंदर 1 नंबर सिलेंडर का मिस फायर रहा। तो फाइनली इसका हम हेड खोल रहे हैं। तो फिटिंग हमने खोल ली है, सारी फिटिंग देखिए, और बाकी फिटिंग खोल दी। फ्रेंड्स इसकी हमने टाइमिंग वगैरह खोल ली है, इसकी हेड की फिटिंग खोल रहे हैं। टाइमिंग वगैरह खोल चुके हैं इसकी हम, जिसकी टाइमिंग वगैरह चेन वगैरह सब रखी है। और ये इसकी पंप, ऑयल पंप प्लेट। तो फ्रेंड्स मैं इसको हमने खोला तो हमें इसकी ऑयल पंप की रिंग कटी मिली, ये वाली। ये वाली रिंग कटी मिली हमारे को इसके अंदर। और अभी और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कटा हुआ मिलता है। खोल रहा है इसका हेड, अभी कैमरा खोल रहा है इसकी, फिर हेड निकाल के देखेंगे। इसमें हेड में मिस फायर 1 नंबर सिलेंडर का कोड आ रहा था, इसमें 1 नंबर सिलेंडर मिस फायर का ट्यूब है, ट्यूब। इसकी वाल कंडीशन, ये भी लीकेज, ये भी लीकेज, ये भी लीकेज, और ये भी लीकेज। तो इसके वाल चेंज करेंगे और फिर कंप्लीट करेंगे इसको। खोलते हैं साइड की फिटिंग, खोलो साइड की फिटिंग, खोल फटाफट। इसमें नहीं आ रहा हमारा। हवाई बात दियो। 25,000 किलोमीटर पे गैस की वजह है, टोटल कुल मिला के गैस की वजह है, बिल्कुल गैस की वजह से होता है। देखो ये भी लीक है, ये भी लीक है, ये गोना एक तरह पानी नचाई जावा हिमा बिल्कुल भी, या तो बहुत ही ज़्यादा दे, या तो बहुत ही ज़्यादा दे दो, या फ्री बड़ी दे अंदर 1 नंबर जाना, 1 नंबर चाहिए, या 2 नंबर या 3 नंबर, चौथो सही है बिल्कुल। आई ना समझ में बात अब आगे गई, एक नंबर ज़्यादा लेके सर है, ले जाओ। अब फोन नंबर ले लो थे, हेड डेस्क का हेड दे फटाफट। चलो इसको लगाते हैं हेड। चला के भी आगे देखो, इसका हेड हमने लगा चुके हैं, हेड की फिटिंग कर रहे हैं, हेड के बोल्ट वगैरह। हो गया। सही बात।
करते हैं इसको फुल टाइट। इको BS6 की टाइमिंग है। ये पॉइंट देखो आप, इस पॉइंट इसके क्षेत्र में आएगा, और दूसरा ये पॉइंट है इस क्षेत्र में आएगा, और तीसरा जो है क्रेंग का जो ये पॉइंट है ये आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ से इसके क्षेत्र में, और ये काटर जो टॉप पर होना चाहिए इसके क्षेत्र में। ये इको BS6 की है टाइमिंग। हमने इसका हेड खोला था, वाल बेरिंग करवाए थे। फाइनली फ्रेंड्स हमने इसका हेड वगैरह फिट कर दिया है। इसका टैपेट कवर लगाना है, और पूरा इंजन हमने फिट कर चुके हैं। सारी फिटिंग हो चुकी है इसकी। ऑयल पंप प्लेट, पुली वगैरह सब लगा चुके हैं। इसकी चैम्बर भी लग चुका है इसका, तो सिर्फ टैपेट कवर लगाना है। टैपेट कवर लगा के फिर इंजन को कंप्लीट करके चढ़ाएंगे गाड़ी पे। तो लगाते हैं टैपेट कवर। इसकी फिटिंग पूरी कर चुके हैं। इंजन हमने हटा दिया इसका इंजन, तो सारी चीज़ लगा दिया। इसकी बैटरी वगैरह लगाते हैं, और फिर गाड़ी करेंगे स्टार्ट। इसकी सारी फिटिंग कर चुके हैं। एयर फिल्टर लगाना बाद में लगाएंगे, और ये बैटरी लगा दें। बैटरी लगा के स्टार्ट करेंगे। बैटरी लगा दी हमने, चाबी ऑन करते हैं। चाबी ऑन हो गई, लाइट में सारी आ गई। तो सेल्फ मारते हैं एक बार, क्लच दबा लिया और चाबी ऑन कर सेल्फ मारते हैं। हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। गाड़ी हमारी कंप्लीट है।